बड़े ओके ओके इम्तिहान थे भाई बहुत मुश्किल इम्तिहान होते हैं अल्लाह की बारगाह में दुआ क्या कह रहे हैं या इलाह अलAmin जब मैं قیامت को उठूं तो मुझे शर्मसार ना करना पैगंबर की आजजी और इनके सारी انكसारीता अल्लाह की عطا है वला तुखजिनी यौम युबअथून بسم الله الرحمن الرحیم अल्लाह हुम्मा सल्ले मज़रत सामीन दौरा तफसीर कुरान पारा नंबर उन्नीस रुकू नंबर नौ शुर आयात छियासी सतासी अठासी नवासी और नबे अल्लाह तम सबको कुरान हकीम का फैज़ान नसीब फरमाए कुर मजीद के अंदर जा ब जा अम्बिया केस मौजूद हैं ये इतनी ख़ूबसूरत रोशनी है कि जिससे ठंडी हवा के जोंकियाँ महसूस करते हैं अल्लाह ताला के वो पाक और बुजर्गीदा बंदे जिनकी ज़िंदगी की खुशबू सबसे मोतबर तरीन ज़राए यानी कुरान मजीद के ज़रिए हम तक पहुँची हज़रत इब्राहीम अल्लाह रबुज की बरगाह में हाथ उठा कर दुआ कर रहे हैं उनकी दुआ का कुछ हिस्सा सबका दर्श में गुजरा और आज का दर्श भी उनकी दुआ का हिस्सा है आप अपनी दुआ को जारी रखते हुए अपने खुदा के सामने जोली फैला कर अर्ज करते हैं बग ले ने अभी और बख्श दे मेरे बाबा को बख्श दे मेरे बाबा को इनहू काना मिनत मिनतौन के वो बहुत गुमराहों में से हैं ये बाबा से मुराद हजरत इब्राहिम के चचा हैं नबी पाक सल्ला वसलम पाक पुश्तों में से होकर आए तो तारीखी एतबार से भी मुफसरीन की आरा में भी हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जो अपने वाले थे हज़रत तारख़ वो बचपन में फ़ोत हो चुके थे वो पहले फ़ोत हो चुके थे और बत्तीस साल की उम्र थी गालिबा जब निमरूद की आग जलाई गई नमरूद की आग जलाने में आज़र जो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का चचा था उसने भी पेश पेश होकर उस आग को भड़काने में तावन किया आग जो उस चिता की आग थी जो बहुत बड़ा अलाव जलाया गया था, उसमें से एक अंगारी और आज़र उस अंगारे से जल कर राख हो गया और जहां हो गया था आपने अपने चचा को कहा था कि मैं तुम्हारे लिए दुआ करूंगा तो ये उस दुआ का वादा का पूरा होने का मकाम है आपने कहा वक्त फिर अभी एला बख्श दे मेरे अबा को मेरे बाप को यानी जिसने मुझे बचपन में पाला है मेरे चचा इन का मिनत दो बेशक वो है गुमराहों में से जहां तक बात आपके वालिद साहब की तो वालिद के लिए वालिद का लफ्ज़ कुरान हकीम ने इस्तेमाल किया हजरत इब्राहिम के हकीकी वालिद के लिए क्या वो दुआ को याद नहीं है रबाना फिर वल वालया वलोमीन योम यकूमल ए हमारे रब बख्श दे मुझे और मेरे वालदेन को और तमाम मोमिन को क़ियामत के दिन हिसाब के दिन फिर आज़र के हाँ इनको परवरिश मिली जैसा कि हज़रत मूष्लाम फिर उनके यहाँ पले बड़े तो आज़र के यहाँ हज़रत इब्राहीम की परवरिश हुई तो यहाँ से अभी का लफ् भी किसके लिए इस्तेमाल हुआ है इससे मुराद होगी चचा आप फरमाते हैं वाला तुखनीसून और ना शर्मसार करना मुझे जिस रोज़ लोग कबरों से उठाए जाएंगे जिस लोग जिस रोज लोग कब्रों से उठाए जाएंगे अब कितनी बड़ी इबादत कितनी जिंदगी जो ताबीर है किससे कुर्बानियों से आजमाइशों से आग में कूद गए अपना बेटा जबा कर दिया जबा तो कर दिया अपनी तरफ से कामयाब हो गए माल मवेशी जमीनों से महरूम कर दिए गए और इतने इम्तिहान किसी पे नहीं आए कि बेजा अल्लाह पाक ने जाओ मक्का की तरफ और क्या करें वहां जाके अपने बच्चे और बीवी को छोड़ के आ जाए बड़े बड़े इम्तिहान हैं और दुआ क्या कर रहे हैं और इम्तहान में माशा ठीक ठाक साबित क़दम भी रहे अल्लाह पाक ने इन्हें कामयाबियां भी यहाँ फरमाई बड़े ओके ओके इम्तहान थे भाई बहुत मुश्किल इम्तिहान होते हैं अल्लाह की बारगाह में दुआ क्या कह रहे हैं या यामीन जब मैं क्यामत को उठूँ तो मुझे शर्मसार न करना पैगम्बर की आजी और इनका सारीयता

ऐसा बंदा जिसके दिल में खुदा की याद का रोग लगा हो सलीम का लुभवी माना होता है ऐसा उज्व जिसे सांप ने काट लिया हो उसे फिर दर्द रहता है ना तो सांप के काटे का तो फिर इलाज है कि शायद किसी को सांप ने काटा और वो क्या हो दोबारा सेहत याब हो जाए लेकिन जिसे खुदा की याद का रोग लग जाए उससे बड़ी नहमत कुछ नहीं होती हमेशगी वो मांगता है कि ये रोग मेरे दिल से जाए नहीं मेरे ये रोग मेरे दिल से जाए नहीं, जाए नहीं। कहते हैं कि कियामत के दिन माल भी फायदा नहीं देगा बेटे भी फायदा नहीं देंगे फायदा देने वाला दिल होगा, जो अल्लाह की याद में लगा होगा अल्लाह के फरमा बरदार बंदों वाला जो दिल होगा अल्लाह ताला क्यामत के दिन ऐसे बंदे को निजात फरमाए इलाम बिन सलीम मगर वो झुकने तो वाला दिल व उजल फतिल और करीब कर दी जाएगी जन्नत परहेजगारों के लिए ये दुआ भी है और यह दावत भी है आज के दर से जो हमने सीखा सबसे पहली बात ये सीखी हमने हजरत इब्राहिम के वद के लिए दुआ भी जो मोमिन थे उनके लिए दुआ भी कुरान में महफूज है दूसरी बात हमने ये सीखी जितनी भी इबादत कर जाएं जितने भी झुक जाएं खुदा के सामने जो कुछ भी हो जाए फिर भी अल्लाह के सामने आजी और इनके योमे क्यामत से निजात मांगनी चाहिए सारी जिंदगी और कबर के अजाब से निजात मांगनी चाहिए इब्राहिम का उसवा में यही सिखाता है तीसरी बात हमने ये सीखी है कि जितना माल आ जाए बेटे हो बहुत सारे कई लोगों के साथ साथ बेटे होते हैं छह बेटे होते हैं चार चार बेटे होते हैं अल्लाह ताला उनको बरकतें अता फरमाए लेकिन इसके बावजूद डरना चाहिए दुनिया में तो इज्जत है पता कहते जी मेरे दो बेटे हैं चार बेटे हैं छः बेटे हैं माशाला दुनिया में तो अल्ला खुद कह रहा है कि इज्जत का निशान है माल है लेकिन ये इधर ही रह जाएगा सब कुछ क्यामत के दिन अपने अमाल काम आए, क्यामत के दिन कौन कौन काम आएगा अपने अमाल काम आएंगे और चौथी बात हम ये सीख रहे हैं कि अल्लाह ताला हम सब को कल बे सलीमता पांचवी और आखिरी बात कि अल्लाह हमारे दिल को भी जन्नत के शौक से मामूर है बुरा बुरा शौक नहीं है वैसे उमदा शौक़ तो यह है कि अल्लाह अपने दीदार की लजत दे दीदार का शाइ बनाए दीदार का शौक़ अता फरमाए लेकिन जन्नत के भी अगर तलबगार बन जाए तो सौदा बुरा नहीं है इस ज़माने में जन्नत के खरीदारों को भी अल्लाह ताला रहमत अता फरमाएगा ये शौक़ है और अल्लाह पाक ने खुद दिलाया है ये हमारे इस्लाम का हिस्सा है अल्लाह ताला हम सबको तमाम दुआएं तमाम असबाक सीखने की और दुआएँ मांगने की तोफीकता फरमाये बााना अलहमदुल्लबी